अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हमारा शेवल का टायर पंचर हो गया। अभी टायर बनेगा तो फिर चलेगा। ये टायर अभी ये जैक लगा के इसको उठा रहे हैं। जैसे ही ये उठेगा तो इसका टायर निकाल के तो उसको पंचर लगेगा। ये जैक है। شو بس هيك إجازة. एक तो ट्यूब फट गया है, लगता है पत्थर गया है। ये है पंचर। काफी बड़ा पंचर है। ये है कंप्रेसर। ये है पंचर वाले की गाड़ी है। रियाज में कहीं में भी आपको अगर गाड़ी पंचर हो गई तो रब्ता कर सकते हो। अंदर से भी इसको पंचर लगाया जा रहा है। ये इसका पंचर टायर का है।
इसका पंचर लगा के फिट करना बड़ा मुश्किल। अभी इसमें हवा भरी जा रही है, टायर मुकम्मल हो चुका। सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर।